ଏଇଟା ହିଁ ଠିକ୍ ସମୟ ରେମଜି। ଏବେ ରୂପସାର ପଲ୍ଲା ଭାରି ଅଛି ଆଉ ମୋତେ ଲାଗୁଛି ପଲ୍ଲବୀ ଏବେ ରୂପସାକୁ ହରେଇ ପାରିବନି। ତେଣୁ ଏମିତି ସମୟରେ ଆମେ ରୂପସାକୁ ଏ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖେଇ ଯଦି ବ୍ଲାକମେଲ୍ କରିବା ତାହେଲେ ସେ ଭୟରେ ଆମକୁ ଟଙ୍କା ଦେବାକୁ ବାଧ୍ୟ ହେବ। ଆଉ ଦୁଇ ଦିନ ପରେ ପଲ୍ଲବୀ ଯଦି ଏ ଘର ଛାଡ଼ି ଚାଲିଯାଏ ନା ତାହେଲେ ଭିଡ଼ିଓ ଆଉ କୌଣସି କାମକୁ ଆସିବନି ରେମଜି। ଆଉ ସେ ରୂପସା ବି ଆମକୁ ଟଙ୍କାଟେ ଦେବନି। ତମେ ଠିକ୍ କହୁଛ ଗୌରବ, ପଲ୍ଲବୀ ପାଖରେ ଏବେ ଦୁଇ ଦିନ ସମୟ ଭଳି ଆମ ପାଖରେ ବି ଏବେ ସମୟ ଆଉ ମାତ୍ର ଦୁଇ ଦିନ। ତେଣୁ ଏଇ ଦୁଇ ଦିନ ଭିତରେ ଆମକୁ ଲକ୍ଷ୍ୟପତି ହେବାର ଯୋଗ ଅଛି, ଯେତେବେଳେ ଆମେ ସେ ସୁଯୋଗକୁ ଛାଡ଼ିବା ଉଚିତ ନୁହଁ। ତାହେଲେ ଆଉ ଡେରି କାହିଁକି ରେମଜି, ଚାଲ ଏବେ ମାଳିନୀ ଆଣ୍ଟି ଆଉ ରୂପସାକୁ ଯାଇ ହାଏ କରିବା। ୟେସ୍, ଆସ ମୋ ସାଙ୍ଗରେ। କ'ଣ ଦରକାର ଥିଲା ହଁ, ତୋର ବଡ଼ ପଣ ଦେଖେଇ ହେଇ ଆଦର୍ଶକୁ ଆଉ ଦୁଇ ଦିନ ଟାଇମ୍ ଦେବା। ଆଜି ହିଁ ସବୁ କଥା ଫାଇନାଲ୍ ହେଇଯାଇଥାନ୍ତା ଆଉ ଆଦର୍ଶ ସେ ପଲ୍ଲବୀକୁ ବଞ୍ଚେଇବା ପାଇଁ ବାଧ୍ୟ ହେଇ ପଲ୍ଲବୀ ସହିତ ତାର ବାହାଘରକୁ ଅବୈଧ ଘୋଷଣା କରି ତତେ ବାହା ହେବା ପାଇଁ ଆଜି ହିଁ ରାଜି ହେଇଥାନ୍ତା। ମାମା, ପଲ୍ଲବୀ ଏବେ ଆଦର୍ଶକୁ ପୁରାପୁରି ବସ କରିସାରିଲେଣି ଆଉ ଏମିତି ପରିସ୍ଥିତିରେ ମୁଁ ଆଦର୍ଶକୁ ଜୋର ଜବରଦସ୍ତି ବାହା ହେଲେ ଆଦର୍ଶକୁ ଭଲ ପାଇବା ତ ପଲ୍ଲବୀ ପାଖରେ ଥିବ, ମୁଁ ତାଙ୍କର ଖାଲି ଦେହକୁ ନେଇ କରିବି କ'ଣ? ଦେଖ ରୂପସା, ଏସବୁ ବେକାର କଥା ବନ୍ଦ କର। ନାଇଁ ମାମା, ଇଏ ବେକାର କଥା ନୁହେଁ। ମୁଁ ଚାହୁଁଛି ଆଦର୍ଶଙ୍କ ନଜରରେ ପଲ୍ଲବୀର ଇମେଜ୍ ଖରାପ ହେଇଯାଉ, ତାହେଲେ ଯାଇ ପଲ୍ଲବୀ ଯେତେବେଳେ ଏ ଘରୁ ଯିବ ସେତେବେଳେ ଆଦର୍ଶଙ୍କ ମୁଣ୍ଡରେ ପଲ୍ଲବୀର ଭୂତ ଓହ୍ଲେଇ ସାରିଥିବ ଆଉ ସେତେବେଳେ ସିଏ କେବଳ ଆଉ କେବଳ ମୋ ବିଷୟରେ ଚିନ୍ତା କରିବେ। କିନ୍ତୁ ରୂପସା, ଏ ଦୁଇ ଦିନ ଭିତରେ ଯଦି ପଲ୍ଲବୀକୁ ଜଣା ପଡ଼ିଯାଏ ଯେ ସେଦିନ ତମେ ସ୍ଲିପିଂ ପିଲ୍ସ ଖାଇନଥିଲ, ବରଂ ସ୍ଲିପିଂ ପିଲ୍ସକୁ ବାହାରେ ଫୋପାଡ଼ି ଦେଇ ସୁଇସାଇଡ୍ କରିବାର ନାଟକ କରୁଥିଲ, ତାହେଲେ ସେତେବେଳେ ଆଉ କ'ଣ ହବ ରୂପସା? What the hell are you saying? ମୁଁ ସୁଇସାଇଡ୍ କରିବାର ନାଟକ କରୁଥିଲି? ହଁ ରୂପସା, ଆଉ ତାର ପ୍ରମାଣ ମୋ ପାଖରେ ଅଛି। ରୂପସା, ସକ୍ତ ମୋତେ ସେତେବେଳେ ହେଲା ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ହସ୍ପିଟାଲରେ ପିଜ୍ଜା ବଏ ସାଙ୍ଗରେ ମାଳିନୀ ଆଣ୍ଟିକୁ ଦେଖିଲି, ଆଉ ତେଣୁ ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ଫଲୋ କଲି। ଆଉ ଫଲୋ କରିବା ବେଳେ ମୁଁ ଦେଖିଲି ସେ ବଏ ହାତରୁ ପିଜ୍ଜା ନେଇ ମାଳିନୀ ଆଣ୍ଟି ନର୍ସକୁ ଦେଲେ, ଆଉ ସେ ନର୍ସ ସେ ପିଜ୍ଜାକୁ ନେଇ ହସ୍ପିଟାଲର ଟ୍ରେରେ ରଖିଲା ଆଉ ସେଥିରେ ଧଳା କପଡ଼ା ଘୋଡ଼େଇ ତୋ ରୁମ୍କୁ ନେଇଗଲା, ମାନେ ଆଇସିୟୁକୁ। ଶୁଣିକି ଖୁବ ଭଲ ଲାଗିଲା ମତେ, କିନ୍ତୁ ମାଇ ଡିୟର ଗୌରବ ବ୍ରଦର, ତମର ଏ କାହାଣୀ ଶୁଣି ତମ ଭଳି ଗୋଟେ ଠକ ମିଛୁଆ କଥାକୁ କିଏ ବା ବିଶ୍ୱାସ କରିବ? ରୂପସା, ମୁଁ ଗୋଟେ ଠକ ଆଉ ମିଛୁଆ ଏ କଥା ତ ତମେ ଜାଣିଛ, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ ବି ସାଇଲେଣ୍ଟ କିଲର ଏ କଥା ତମେ ଜାଣିନ। ମୁଁ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ଜାଣିଥିଲି ତମେ ଏଇ କଥା ହିଁ କହିବ, ସେଇଥିପାଇଁ ନା ମୁଁ ତମ ପିଜ୍ଜା ଖିଆ ଇନ୍ସିଡେଣ୍ଟର ଗୋଟେ ବଢ଼ିଆ ଫିଲ୍ମ ତିଆରି କରି ତମ ପାଇଁ ଆଣିଛି, ଦେଖିବ ହଁ।
ठीक अच्छे तुम निज आखि देखि ना पुणी कह एक कथा भी मिछ बोली कौन है रूपसा मिली गला तो प्रमाण अरे अरे तुम्हें एमती डरु कौन पे रूपसा मुझे तुम मो धर्मपत्नी को बहुत साहय कर अवश्य पाखर कम भी बहुत हासिल कर हाथ खोली टंका दीच तेणु मु चाहिए तुम दिजन सुरक्षा पे मुझे वीडियो तुमको देपरि तुम जी कह वीडियो पूरा डिलीट भी करदेवि किंतु ता बदल रे केते टंका तुमको दरकार बेसी नुहे बस 25 लाख टंका ना कौन पचीस लक्ष टंका तमें माने पागल हो जाए ना तो जीवन रे केबे देखी छ 25 लक्ष टंका मालिनी आंटी आप ठीक कथा कहले सत को सत मो जीवन में 25 लक्ष टका देखनी से 25 लक्ष टका एका थरे आखि पूरे देखा मुझे बहुत कष्ट कर सारे प्लीज टिके मते हेल्प कर दियो ना प्लीज हाँ सी भी पुणी 24 घंटा भीतर हाँ ठीक ठीक आदि 24 घंटार एक सेकेंड भी अधिक है वीडियो आगे सोशल मीडिया रे वायरल हो तापर सीधा जाके पल्लवी पाखे पहुँच जीवा देख तुमको जदि आम डील पसंद आसुनी तेल किसी प्रॉब्लम नहीं आम चुपचाप एटू चली जीव किंतु रूपसा ये सुजोग थरे हाथ छड़ा हो गलेना तुम केते बड़ जे लॉस हो से कथा तुम बहुत भल भाव बुझीपड़ 25-30 हजार पर्यंत ठीक थी किंतु 25 लक्ष टंका बहुत अधिक हो जाऊ महापात्र खानदान बहु हो गला परे 25-30 लक्ष कौन 50-100 कोटी रो मालिकियाणी तमे रूपसा आ ता तुलन रे 25 लक्ष किछ भी नहीं तमे थरे चिंता करो रूपसा तुम्हें पल्लवी अगेंस्ट अटेम्प्ट टू मर्डर केस फाइल कर जदि मुझे वीडियो पल्लवी को लेकिन देखे दिए ताले तुम्हें ता ना रे कौन सी तुम ना रे उल्टी केस फाइल कर पुलिस तुमको आज आरेस्ट कर तुम्हें जो स्वप्न देखी कि ये महापात्र खानदान ने बहु हम से स्वप्न केवल स्वप्न ही रही केवे सत हो पार ठीक अच्छे तुम मान पाखे जो टाँचा आरेज हो तुम से रिमझिम को कॉल करी कहीदेव टिल देन रूपसा आंटी बाय हाँ रिमझिम को अनुसार तुम जो 24 घंटार समय को तुम जमी भूली न जाओ है And your time starts now. Tick tock. Tick tock. Tick tock. इतने दिन पर मोर आदर्श सहित सबकि ठीक चली ममता मा किंतु मो भाग्य को देखु भगवान मोर एत भी सुख सही पार ना आज शेष
शिव सामने एमती गोटे परिस्थिति आनी छिड़ा कर करदे जो थे मो स्वामी को छाड़ी ना जेल जी ममता माँ मत लगुच एथर रूपसा जो गेम खेली से मत आदर्श पाखु अलग करबार निश्चय सफल हो रूपसा विरुद्ध प्रमाण जोगाड़ करने मत कि भी रास्ता देखा जाऊनि ममता माँ पल्लवी ना तो रूपसा को सुसाइड करने उकु ना ता कि प्रेसर देचु तेणु जिते बड़े घटना को नहीं तू कि करू तोर डर कि दरकार नहीं शुण पल्लवी जुगे जुगे सत्यर जय होता है तू देख दिने ना दिने सत समस्त सामना को निश्चय आसीबो पल्लवी ये कौन तुम्हें दस मिनट आस बस कथ अच्छा मैडम तुम कौन शोबार ना हाँ सांगे संग आस ठीक अच्छे जल्दी आसो पल्लवी तु रूपसा विरुद्ध में प्रमाण जोगाड़ करने आदर्श को ये सामिल करू ना ममता माँ से विषय किसी भी जाणी ना ठीक अच्छे पल्लवी तू जा आदर्श तते अपेक्षा करी कौन करीबा कौन नहीं आमे काली सकाळे कथा हबा तू एबे जा ममता तुम एटी ए जाए सोइन जे एटी एकुटिया कौन कर गोटे बहुत बड़ प्रॉब्लम हो जाए भाई आपण हुए तो घरे थिले ए प्रॉब्लम हो न था कौन है ममता तुम कथा शुणी लगुच जमती किसी गोटे सीरीयस कथी भाई पल्लवी को ये घर जावाई दीदी सात दिन महलत दे सात दिन आज पूरा तेणु तुम पल्लवी को दे सात दिन महलत आज पूरा हो जा मते कह पल्लवी को आज ये घर बाहर करुच ना नहीं मुहूर्त रे एक घर छाड़े चली जाए आम दु जन भर कि दूरता नहीं माँ सबकि नॉर्मल अच्छे तेणु पल्लवी घर छाड़े जीवार प्रश्न ही उठुनि जदि आदर्श मो रूपसा को बाहर हाँ न करे ताहले रूपसा को मर्डर करने को अटेम्प्ट करने केस रे मु पल्लवी को बाध्य है जेल पठे देबे आदर्श मु तुमको आउ दि दिन रे समय दिली या भितरे तुम जदि मते बाहाबा को राजी न हो ताहले आमे दि जण कहारी के किछ न कहि सीधा पुलिस को एठीके डाकी दबो भाई मते बहुत डर लागुची एथर हुए तो कथा आम हाथ रु खसी जाई पारे सेमती किछि भी हबनि ममता तुम्हें जमा व्यस्त होनी लागुची मालिनी और रूपसा को मते बुद्धि शिखा पड़ कौन है पल्लवी तुम्हें रूम को आसिया पर ठार चुपचाप ही बस छ किसी कह मत बहुत टेंशन लगुच आदर्श ए दी दिन परे कौन हम मुझे बुझीपार नहीं दिन भितर आम रूपसा अगेन्स्ट प्रमाण जोगाड़ न करें तो
ताहले मालिनी आंटी मो परे केस करिवे मते जेल जीवा को डर नहीं आदर्श किंतु किंतु वो भलो भाबे जाडी छी तमे मते बोंचेबा पई रूपसा को जदि तुम्हें मत न छाड़ कि रूपसा को बाबापाई राजी न हो ताले मो जेल जीवा जो महापात्र खानदान बदनाम हम आई मामा मो ऊपर बहुत रागे सतरे मु तुमको टिके खुशी दे पाली नी आदर्श तुम जीवन ने गोटे बहुत बड़ अभिशाप मो पाई तुमको बहुत दुख सहवाक पड़ू आदर्श बहुत दुख सहवाक पड़ू तुम्हें निजक कौन बोली भाव माया मु नथिला बळे पल्लवी को ए घर बाहर कर देबा पे चेष्टा करथु तुम्हें जदि से पल्लवी को ए घर बाहर कर देबा पे चेष्टा करिवो ताहले मालिनी आउ रूपसा पाई ए काम बहुत सहज हो जीवो से माने अमरी घरे रही आमको बर्बाद करिया पे चेष्टा करचोती आ तुम्हें से मानु को ए काम रे सहायता करचो देख माया तुमको देखि मो बुझी पारुची तुम्हें एबे भी से दुज को मने मने सपोर्ट करुच शेष थर पर तुमको कहीदे से मालिनी जदि पल्लवी आदर्श को टिके भी डिस्टर्ब करने चेष्टा करे ताले से माँ झील दुज बचवा मो मुस्किल करदेवि पल्लवी तुम्हें आदौ टेंशन नियोनी आमर किछि भी हबनी किछि हबनी कहितले त हबनी जदि मते ओ पुलिस अरेस्ट करबा को से ताले ताले कोन करबा तमे ताले मु पूर्ण थरे अरेस्ट हे तम संगरे पुलिस स्टेशन चल जिवे तमे तमे पागल हे गलनी आदर्श हां मु पागल हे गलनी मु तम पे पागल हे गलनी पल्लवी कहीं ना मु तुम पाखर दूरे ही रही पारि मु सत कौ आदर्श मत बहुत चिंता लगुच सतरे ए मामला जमी आम हाथ रू खसी न जाओ मु कहली ना आमर किछि भी हबनी किछि भी नुहे आज पर्यंत मु मो निज को गिल्टी बोली भाबुथिली सेइति पे मु चुप ही रहिथिली किंतु एबे तमे मो सांगर अछ जेहेतु मते कोन करिवा को हब से कथा मु बुझी सालिनी पल्लवी आदर्श तमे किछि भी करि परिबानि कारण जत पुलिस आसी मत आरेस्ट करते तुमर बापा ए पूरा महापात्र खानदान बदनामी हम तेणु तुमको ए बदनामी रु मुक्ति पाइबा को हेले तुमको मत छाड़ी रूपसा को मैरिज करवाक हम एपटे खाई सेपटे कह एबे आमको आउ निस्तार ना आदर्श आउ निस्तार ना
निम्की तू भाई तमे एते सकाळ सकाळ उठि पड़िलोनी हेले मु तो तमो पई चा तयारी करिनी काहे कि ना दीदी सब बेले निज हाथ रे तमो पई चा तयारी करंती निम्की तोर चिंता करबा जमार भी दरकार नै पल्लवी सबुदिन शीघ्र उठी मो पई चा तयार करथले ना आज मु शीघ्र उठि आइछि तेणु पल्लवी मु चा तयार करबी ओके भाई दीदी तमें चा तैयारी कर स्वप्न देखुनी तो आते दिन है मुझे घरे कम करसुच्छी तुम दिनक किचेन में पाद देन आज निम्की आज किचेन मुद रखा आरंभ करदे कहीं तोर कि प्रोब्लेम अच्छी कौन कहिलु